अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब अज बरबरा बकरा लिया जनाब, तो बड़े दोस्त फरमाइश करते हैं कि फौजी भाई बरबरा बकरा लियाओ। तो जनाब अपने इलाके के माशाल्लाह बरबरा बकरा खड़ा है पिया। और इहदा जिंदा वेट की गल की जाए जनाब, जिंदा माशाल्लाह 66 किलो जिंदा वेट है। तो जनाब ये अपने फार्म से जनाब ये पहली दफ़ा बरबरा बकरा ला रहे हैं। माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत बकरा भी रहा और चंगे हाइट कद दे। और जो वेट दस रहा इंशाल्लाह कन्फर्म इहदा वेट ही नहीं पिया। तो जी डिमांड है, डिमांड करने ये जो बकरे की जनाब 90,000 कर लवीए, क्योंकि ब्रीडिंग क्वालिटी वाला है ना बरबरे के हिरन क्रॉस तो खूबसूरत चीज़ ने जनाब। अपना बिल्कुल सस्ता रेट हो सी, जो कॉल कर सी चीज़ लख वाली है इंशाल्लाह तो बिरावन 1000 रुपये मिल सी। तो शौकिया चीज़ है बिरा और क्वालिटी और खूबसूरती वाली चीज़ ने। चारा भी खवा के भी खा रहे हैं कि तुहानू पता लगे माशाल्लाह सेहतमंद चीज़ ने। और सारी सेहत चेक करा रहे हैं, छाती डबल हड्डी माशाल्लाह और क्वालिटी वाली माशाल्लाह चीज़ ने। तो जो बिरा बरबरे का शौक रखना चाहता जनाब, इस तो बाद हुसन और खूबसूरती बिरा नहीं होंगी। और बिल्कुल शाम हो गई है, सिर्फ वीडियो तो बना के चेक करवाइए और बाहर जो थोड़ा माहौल है। तो जिस बिरा चाहिए जनाब स्क्रीन